हेलो दोस्तों, इशू सॉल्वर में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा कि वॉस्टो 1550 में हार्ड डिस्क को एसएसडी से कैसे रिप्लेस करें। एसएसडी जैसा कि आप जानते हैं कि सॉलिड स्टेट ड्राइव होती है। अगर आपको नहीं पता है तो आप यूट्यूब पे टेक्निकल गुरु जी के वीडियो को देख सकते हैं। उसमें एसएसडी के बारे में पूरा एक्सप्लेन किया गया और हार्ड डिस्क के बारे में भी पूरा एक्सप्लेन किया गया, क्या चीज़ अच्छी है, किसकी वर्किंग फास्ट है, वो दिखाई गई है। दोस्तों, ये आप देख सकते हैं कि ये मेरी किंगस्टन की एसएसडी है, मैंने मंगाई है, 120 GB की है। आप देख सकते हैं इसका साइज। तो हम इसको अपने वॉशरूम में इंस्टॉल करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले आपको पावर कनेक्शन सब निकाल देना है। उसके बाद लैपी को उल्टा रखना है और आपकी वॉशरूम में हार्ड डिस्क जो है इस जगह पे होती है। तो आपको ये वाला ये ये यहाँ के स्क्रू निकालने हैं। मैंने पहले से निकाल लिए हैं, तो मैं आपको सीधे खोल के दिखाता हूँ। उसको फिर से सीधा रखना है इसको। फिर इस कोने वाले से जो ये हमारा स्क्रू है जहाँ से निकल गया था, यहाँ से थोड़ा सा पुश करेंगे तो ये आपका ऊपर आ जाएगा। फिर आपको यहाँ से भी स्क्रू हट चुके हैं तो आपको उठ जाएगा। अब आप दोस्तों देख सकते हैं, आपको हार्ड डिस्क दिखाई दे रही होगी। ये हमारी हार्ड डिस्क है जो कि हमारे साटा कनेक्टर के थ्रू कनेक्टेड है। इसको आराम से हम निकाल लेंगे। सिंपल इसको क्या करना है, इसको हमें खींचना है अपनी तरफ और ये अनप्लग्ड हो गई है। और इसको जो है हम धीरे से बाहर निकाल दें। ये है दोस्तों इंटरनल हमारी हार्ड डिस्क, आप देख सकते हैं 500 GB की। हम इसकी जगह SSD जो कि हमारी 120 GB की लगाने वाले हैं। तो इसका भी प्रोसेस सेम है जैसे कि हमने इसको अनप्लग किया था। अब इसको इसमें प्लग कर देंगे, कोई इसमें इशू नहीं है क्योंकि कनेक्टर के सेम ही रहते हैं। तो बस ये देखिए, मैंने इसको इसमें डाला। उसके बाद ये हमारी SSD लग गई है। अब हम एक बार चेक कर लेते हैं कि ये लगी है या नहीं। आप देख सकते हैं कि ये हमारा OS स्टार्ट हो रहा है, मतलब कि इस लैपटॉप इस SSD में हमारी विंडोज़ पड़ी है और वो स्टार्ट हो गई। तो इसका मतलब हमारी SSD सक्सेसफुली लग गई है। अब दोस्तों, अगर आप ये सोच रहे हैं कि ये हमारी इंटरनल हार्ड डिस्क बेकार हो जाएगी, तो ऐसा नहीं है। इसके लिए अब आपको एक हार्ड डिस्क की केसिंग आती है जिससे आप क्या कर सकते हैं कि इंटरनल हार्ड डिस्क यूज़ कर सकते हैं। तो अगर जब भी आपको इसमें SSD लगानी होगी, आपको उसके साथ ये भी मंगाना होगा। इन दोनों SSD और केसिंग के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जिससे कि आप आराम से मंगा सकते हैं। तो आप इसमें मैं आपको दिखा देता हूँ कि आप कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। इसको आपको ऊपर रखना है और ये आप देख सकते हैं कि ये पुश करना है और ये हमारी हार्ड डिस्क लग गई है। और ये हमारा केबल है। मैं लैपटॉप जगह खोलता हूँ। दोस्तों, मैं आपको एक चीज़ और भी बताना चाहता हूँ कि जैसे जब ये मैंने SSD मंगाई थी तो ऑब्वियस सी बात है कि इसमें विंडोज़ तो नहीं होगी, ये ब्लैंक ही आई थी। तो मैंने एक प्रॉब्लम फेस की थी जो हो सकता है आप लोग भी फेस कर सकते हैं। वो हम सबको पता रहती है बट उस टाइम पे हमारे दिमाग से निकल जाती है। तो वो ये थी कि दोस्तों, जब हमने SSD आई थी, मैंने डायरेक्ट इसमें लगा दी और पेन ड्राइव से विंडो को इंस्टॉल करना चाह रहा था, तो वो इंस्टॉल नहीं हो रही थी। तो मुझे लगा कि SSD में प्रॉब्लम, बट ऐसा नहीं था। जब मैंने अपने बायोस में जाके चेक किया तो SSD को डिटेक्ट कर रहा था, बट वो इस पर डेटा इसलिए नहीं राइट हो पा रहा था क्योंकि जब हमारी हार्ड डिस्क नहीं होती है तो उसमें जो स्पेस रहता है वो हमारा अनएलोकेटेड रहता है। तो उसको पहले हमें एलोकेट करना पड़ता है। तो उसके लिए आपको क्या करना रहेगा कि SSD अगर आप खरीदते तो डायरेक्ट पहले उसको लैपटॉप पे ना लगा के पहले आपको इससे कनेक्ट करना रहेगा SSD, और फिर किसी दूसरे लैपटॉप में या उसी लैपटॉप में जो आपका है पहले वाला, उसमें आपको पहले SSD लगानी होगी। SSD लगने के बाद वो जैसा अभी तो ये शो कर रही है हार्ड डिस्क हमारी, तो एलोकेटेड इसलिए शो कर रही है, वो आपकी बाय डिफ़ॉल्ट हमारे दिस PC में नहीं शो करेगी। तो आपको क्या करना है, मैनेज में जाना है। मैनेज में जाके यहाँ पे हमारा ऑप्शन होता है डिस्क मैनेजमेंट का, आप देख सकते होंगे डिस्क मैनेजमेंट।
ये खुल गया है। तो दोस्तों इसमें क्या होता है कि जो भी हमारे डिवाइस इसमें प्लग्ड इन है, स्टोरेज डिवाइस, वो इसमें शो करता है। तो आपकी हार्ड डिस्क भी इसमें शो हो रही होगी, अगर वो अनएलोकेटेड है तो भी शो होगी। तो आपको क्या करना है, अगर मान लीजिए ये आपकी हार्ड डिस्क थी तो उस पर क्लिक करके, उस पर जब आप राइट क्लिक करेंगे तो उस पर एलोकेट का एक ऑप्शन आ जाता है और आप उसको एलोकेट कर सकते हैं। फिर आप उसमें आराम से विंडोज़ डाल सकते हैं। अगर आपको ये जानना है कि एक्सटर्नल हार्ड डिस्क के थ्रू हम कैसे विंडो डालें, तो आप Win2 USB सॉफ्टवेयर आता है, उसके थ्रू आप विंडो इंस्टॉल कर सकते हैं उसमें। थैंक यू।